પોલીસની આ સફળ કામગીરીમાં આરોપીઓ પાસેથી જુદી જુદી બેંકોના એકસો પચાસથી વધુ એટીએમ કાર્ડ અને રૂપિયા સત્તાવન હજારની રોકડ રકમ કબજે કરવામાં આવી છે આ ગેંગની કાર્યપદ્ધતિ ચોંકાવનારી હતી તેઓ મુખ્યત્વે જીઆઈડીસી અને ઇન્ડસ્ટ્રીયલ વિસ્તારોમાં આવેલા એટીએમ સેન્ટરો પર વોજ હતા જ્યારે કોઈ અભણ કે ઓછું ભણેલા મજૂર પૈસા ઉપાડવા આવે અને તેને મુશ્કેલી પડે ત્યારે આ ગઠિયાઓ મદદ કરવાના બહાને તેમનો વિશ્વાસ જીતી લેતા હતા નજર ચૂકવીને તેઓ અસલમ એટીએમ કાર્ડ બદલી નાખતા અને પિન નંબર જાણી લઈને આદ બાદમાં ખાતામાંથી રોકડ રકમ ઉપાડી લેતા હતા પોલીસ તપાસમાં બહાર આવ્યું છે કે આ ગેંગને છેલ્લા કેટલાક સમયમાં અનેક નિર્દોષ લોકોને પોતાના શિકાર બનાવ્યા હતા પોલીસે આ ગેંગના પકડવા માટે ખાસ સ્ટેપ ગોઠવી હતી જેમાં પોલીસકર્મીઓએ વેશપલટો કરીને પણ વોચ રાખી હોવાનું જાણવા મળ્યું છે ઝડપાયેલા આરોપીઓની સઘન પૂછપરછ હાથ ધરવામાં આવી છે જેમાં સુરત ઉપરાંત અન્ય શહેરોમાં પણ આ પ્રકારના ગુનાઓને અંજામ આપ્યો હોવાની શક્યતા તપાસવામાં આવી રહી છે पांडेसर पुलिस ने कार्रवाई थी विस्तार में आर्थिक छतरपिंडी पर अंकुश आशा रही है सूरत शहर के पुलिस स्टेशन ने एक गिरोह की गिरफ्तारी की है जिसमें कि पांच लोग शामिल हैं ये पांचों पांच यूपी के हैं और इनकी एमओ ऐसी थी कि एटीएम के बाहर खड़े रहे और कोई जो एटीएम से पैसे निकलने निकल के लिए आया उसको एग्जैक्टली पता नहीं है कैसे पैसा निकालना है तो उनसे वो ये उनका एटीएम ले लेते थे कि आप हमें पिन बता दो हम आपको हेल्प कर देंगे निकालने में और उसके बदले वो दूसरा उसी बैंक का एक्स्ट्रा कोई छोटा एटीएम ऐसा रखते थे और उसको फिर एटीएम मशीन में डाल के उनका पिन पूछ ले और बोले कि नहीं नहीं अभी तो पैसे नहीं निकल रहे कह के उनको जो छोटा एटीएम था वो वापस कर देते थे तो उनका जेनुन एटीएम अपने पास रख लेते थे और पिन तो उनको पता चली गया और जब वो आदमी चला गया तो उसके पीछे फिर वो उससे पैसे निकाल करके या तो कैश निकाल ले या उसे कोई पेमेंट कर ले तो ये जानकारी जब पांडेसरा पुलिस को मिली तो उन्होंने काफी अच्छे तरीके से जो एक लेडी कांस्टेबल को डॉक्टर बना करके साथ में पुलिस स्टाफ को भेज के ताकि उनको खबर ना लगे कि पुलिस है उन्होंने जाकर के रेड किया और पांचों पांच को पंचनामा तहत अरेस्ट किया है और उसमें पांडेसरा में दो गुना एक गुना सचिन पुलिस स्टेशन और एक अभिस्तान ये चार टोटल गुना इनके ऊपर दाखिल है और उनके साथ ही साथ उनके पास से लगभग डेढ़ सौ ए अभी बरामद हुए हैं जो उन्होंने बाकी लोगों से इस तरह से लिए हैं जिसमें कि आगे कोई और अगर हमें फरियादी मिलता है या कोई कार्रवाई पॉसिबल हो पाती है तो हम करेंगे इसमें जो पांच आरोपी हैं उसमें मुख्य आरोपी राम पूजन सरोज है जिसके ऊपर उत्तर प्रदेश में पहले भी चार गुना दाखिल हो चुके हैं और साथ ही चार जो आरोपी हैं अनिल राजभर विशाल राजभर राहुल राजभर और विकास राजभर इन सब की उम्र ये 25-26 साल की है और सब उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और लगभग छह से आठ महीने से ये में थे सर ये कहाँ पे किसको टारगेट करते थे और सूरत में क्या करते थे आरोपी है सूरत में कामगिरी के नाम पे लोग छुटक मजदूरी जैसे ही काम करते थे मोस्टली चीटिंग वगैरह में इन्वॉल्व है इन्होंने जो भोले वाले लोग हैं जिनको एटीएम से पैसे निकालना नहीं पता है जिनको ज्यादा आइडिया नहीं है जल्दी भरोसा कर लेते हैं वैसे लोगों को टारगेट कर रहे थे और इसके थ्रू ये थोड़ा अवेयरनेस भी करना चाहेंगे कि एटीएम का पिन एक बहुत ही प्राइवेट चीज है और किसी भी हाल में किसी के साथ भी शेयर नहीं करना चाहिए मैम कोई तारीख चौकस नक्की होती थी उसी तारीख पे आ गई लोग टारगेट करते वैसे नहीं ऐसा कोई पर्टिकुलर तारीख नहीं एटीएम के बाहर खड़े होकर रेकी करते रहे और जो वैसा पर्सन देखिए उसको ही टारगेट करते हैं